दोस्तों ये लड़की मेकअप की नई नई दुकान खोली थी, इसीलिए सभी लड़कियां उसके पास आती हैं और कहती हैं कि तुम हम लोगों का मेकअप करने से पहले तुम एक पपीते का मेकअप करके उसे सुंदर बनाकर दिखाओ। फिर ये लड़की अपने काम में लग जाती है और पपीते को अच्छी तरह से ढककर उसे तैयार करने लगती है। लेकिन उसके बाद लड़की पपीते पर स्किन वाली कलर की ऑयल की क्रीम लगाती है। लड़की को डर भी लग रहा होता है कि वह कहीं चैलेंज को हार ना जाए। लेकिन दोस्तों लास्ट में लड़की ने पपीते को इतना सुंदर सजा देती है कि देखकर आप यकीन नहीं करेंगे। लेकिन उसे देखने से पहले हमारे सच्चे हिंदुस्तानी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दें और कमेंट में अपना प्यारा सा नाम जरूर लिख देना। लास्ट में लड़की ने बहुत मेहनत करने के बाद पपीते को मेकअप करके उसे सेम एक रानी की तरह बना देती है।